कुदरत के कुछ ऐसे भयानक और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जो आपको किसी ने नहीं बताए, पर टेंशन मत लो, मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए जानते हैं। नंबर 1, मौना केआ नामक पर्वत का लगभग 1/3 हिस्सा समुद्र के अंदर है, वरना इसकी ऊंचाई माउंट एवरेस्ट से कहीं ज्यादा है। नंबर 2, आज से 30 करोड़ साल पहले धरती पर बहुत लंबे पेड़ हुआ करते थे। इसका मुख्य कारण था कि उस समय धरती पर जीवाणु नहीं थे। आखिरी वाला जानने से पहले एक लाइक करना ना भूले। नंबर 3, धरती की सबसे भयंकर सुनामी 1958 में अलास्का में आई थी। ये इतनी ताकतवर थी कि पानी की लहरें 1720 फीट ऊंचे तक उठी थी, मतलब कुतुब मीनार से भी 7 गुना ऊंची।